फैसलाबाद में तेज आंधी और बारिश के दौरान एक मकान की छत और 7 घरों में दीवारें गिरने से 15 अफराद जख्मी हो गए, जबकि एक खातून जाँ बहक हो गई। रेस्क्यू एहलकारों ने तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक तेज आंधी और बारिश के दौरान 7 मकामात पर हादसात पेश आए, जहां 6 वाकयात में इमारतों की दीवारें गिरने से रिहायशी जख्मी हुए, जबकि गाजियाबाद के इलाके में एक मकान की छत गिरने से एक खातून की मौत वाक़ हो गई। रेस्क्यू एहलकारों ने तमाम वाकयात में जख्मियों को मलबे से निकाल कर करीबी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया, जहाँ उनका इलाज जारी है।